السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. معزز ناظرين وسامعين وسامعات، سورة الحجرات کی آیت نمبر 15 کی میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی کچھ خوبیاں، کچھ نشانیاں، علامات اور اوصاف بیان کیے ہیں. گرچہ اس آیت کریمہ کی شروعات کلمہ حصر سے کیا گیا ہے، لیکن یہاں پر اہل ایمان کی ساری خوبیاں نہیں بیان کی گئی ہیں، بلکہ اور بھی آیات ہیں جن آیات میں اہل ایمان کی، مومنوں کی بہت ساری خوبیاں بیان کی ہیں. تو حصر مقصود نہیں ہے کہ اس آیت میں جو خوبیاں بیان کی گئی ہیں وہی اہل ایمان کی خوبیاں ہیں، یا ان کے علاوہ ان کی اور کوئی خوبیاں نہیں ہیں، ایسی بات نہیں ہے. بلکہ ان کی بہت ساری خوبیاں ہیں، ان کے بہت سارے علامات ہیں، اوصاف ہیں، جو دیگر آیات میں اللہ رب العالمین نے بیان کی ہیں. مثال کے طور پر سورہ الانفال میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی کچھ اور خوبیاں بیان کی ہیں جو یہاں نہیں بیان کی گئی ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے: انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہ مومن تو وہ ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں. اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اللہ رب العالمین کے عذاب و عقاب، جنت و جہنم کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ، پہلی خوبی، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب ان پر آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے اللہ رب العالمین کی تو ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں. یہ دوسری خوبی اللہ نے بیان کی ہے کہ جب آیات کی، اللہ کی نشانیوں کی، قرآن کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں. اور جب اس کائنات میں بکھری ہوئی تمام نشانیوں پر غور کرتے ہیں، سورج، چاند، ستارے، زمین، آسمان، اللہ کی جو مخلوقات ہیں، جو نشانیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے وجود پر دلالت کرتی ہیں، تو ان کے ایمان کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے، ایمان بڑھ جاتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے، سب کے ایمان برابر نہیں ہیں، ایمان کے اندر کمی اور بیشی ہوتی رہتی ہے. تو دوسری خوبی اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی. اس طریقے سے اللہ فرماتا ہے: وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں. یہ تیسری خوبی اللہ نے اہل ایمان کی بیان کی. پھر اللہ فرماتا ہے کہ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، جو نماز قائم کرتے ہیں، صلاۃ پڑھتے ہیں، صلاۃ قائم کرتے ہیں، صلاۃ کی پابندی کرتے ہیں. یہ چوتھی خوبی. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، اپنے اوپر، اہل و عیال پر، رشتہ داروں پر، دینی کاموں میں اور اللہ کی راہ میں، ان جگہوں پر خرچ کرتے ہیں. اس میں زکوٰۃ بھی شامل ہے اور عام صدقہ بھی شامل ہے، کیونکہ سب انفاق ہے، سب خرچ کرنا ہے، لہذا عام صدقات بھی داخل ہیں اور زکوٰۃ بھی داخل ہے. پھر اللہ فرماتا ہے: اولئک هم المؤمنون حقا، یہی حقیقت میں مومن ہیں. لهم درجات عند ربهم، ایسے لوگوں کے لیے ان کے رب کے پاس بلند درجات ہیں. وہ مغفرت و رزق کریم، اور مغفرت ہے ان لوگوں کے لیے اور رزق کریم ہے، یعنی جنت ہے ایسے لوگوں کے لیے، اللہ کی طرف سے رزق کریم ہے جنت کی شکل میں. اللہ رب العالمین آخرت میں انہیں دے گا اور دنیا کے اندر بھی ان کے لیے رزق کریم ہے، ان کے لیے اولاد ہیں، ان کے لیے علم ہے، صحت ہے، تندرستی ہے،
और इस तरीके से अमल है, ये तमाम चीज़ें रिस्क के अंदर दाखिल और शामिल हैं। तो इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले ईमान की कुछ वो खूबियाँ बयान की हैं जो सूरह हुजरात की आयत के अंदर नहीं बयान की गई। इस तरीके से अल्लाह फरमाता सूरह अनफाल ही के अंदर कि वो लज़ीन आमनू वहाजरु वजाहदू फी सबीलिल्लाह, जो ईमान लाए, जिन्होंने हिजरत की, अल्लाह की राह में जिहाद किया, यहाँ पर मुराद कौन है? मुहाजरीन हैं। वल्लज़ीन आवा वनसरु, और जिन्होंने उन्हें पनाह दी और उनकी मदद की, पनाह दिया, घर दिया और इस तरीके से उनकी मदद फरमाई, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, यही हकीकत में मोमिन हैं। लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम, ऐसे लोगों के लिए मग़फ़रत है और रिज़्क़ करीम। इस आयत करीमा में सबसे पहले सहाबे कराम दाखिल है और सहाबे कराम की दो किस्में, एक मुहाजरीन और एक अंसार की। ये किस्म पहले नहीं थी मक्का के अंदर, मक्का के अंदर ये किस्म नहीं थी अंसार और महाजरीन की। जब हिजरत की गई मक्का से मदीने मनवरा की तरफ तो इस्तलाह बनी, एक इस्तलाह महाजरीन, जिन्होंने अपना घर बार छोड़ा, वतन छोड़ा, आल औलाद छोड़े और इस तरीके से मदीने मनवरा तशरीफ़ लाए, ये महाजरीन कहलाए। इनका दर्जा और मकाम ऊँचा था क्योंकि इन्होंने ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। और दूसरे अंसार, जिन्होंने की मदद की, हमारे भी उनके साथ उनकी मुआखात भाईचारगी कराई और इस तरीके से उन्होंने अपना घर दिया, माल से मदद की, यही नहीं बल्कि अपनी बीवियों को तलाक दे दिया जिनके पास एक से ज़्यादा बीवियाँ थीं, और इस तरीके से उनकी हर तरह से मदद की और ताउन किया, तो ये अंसार कहलाए। अंसार और महाजरीन की इस्तलाह पहले नहीं थी। तो जो इस्तलाहात होती हैं ये ज़रूरत की इजाद होती हैं। आज बहुत सारे लोग एतराज़ करते हैं कि जब अल्लाह ने हमको मुसलमान बनाया तो अहले हदीस और सलफ़ी ये कहाँ से आ गए, ये कहाँ से आ गए? तो अहले हदीस और सलफ़ी कोई फ़िरका नहीं है, यानी कोई तकलीदी फ़िरका नहीं, बल्कि ये ज़रूरत की इजाद है। जैसे पहले सहाबा थे और ये सब और ये इस्तलाहात नहीं थी, जब मक्का से छोड़ करके मदीना आए तो फिर ये इस्तलाहात कायम की गई, तो ऐसे ही ये ज़रूरत के तहत है। और एक ऐसा वक्त आएगा कि सारी इस्तलाहात ख़त्म हो जाएंगी, जब तमाम लोग सलफ़ सालहीन, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन के नक्शे कदम की पैरवी करेंगे, सब सही मानों मोमिन होंगे, ईमान वाले होंगे, उनके अंदर ना बिदात, ना शिर्क, ना खुराफात, ये तमाम चीज़ें नहीं होंगी, तो ये सारी इस्तलाहात ख़त्म हो जाएंगी। मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़माने में, उनके बाद के अदवार में ये तमाम इस्तलाहात ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि ये ज़रूरत की बिना पर है, ये ज़रूरत की इजाद है। तो इस तरीके से ये जो आयत करीमा है, इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अवलिन जो ईमान लाने वाले अनसार और सहाब महाजरीन और अनसार हैं, उनकी खूबियों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके अंदर बयान किया। तो ये भी अहले ईमान की खूबियां हैं कि हिजरत करना, अल्लाह की राह में जिहाद करना और इस तरीके से मदद करना, अहले ईमान की मदद करना, पनाह देना उनको, ये भी अहले ईमान की खूबियां हैं। ऐसे अल्लाह फरमाता है कि बशीर मुखबतीन, जो मुखबतीन हैं, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले हैं, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले, गिरिया वजारी करने वाले, अल्लाह से लौ लगाने वाले, ऐसे लोगों को आप खुशखबरी दे दें। मुखबतीन कौन हैं? अल्लज़ीन इज़ा ज़िक्रल्लाह वजलत क़ुलूबुहुम, वह हैं कि जब अल्लाह ताला का ज़िक्र होता है तो उनके दिल दहल उठते हैं, दिल दहल जाते हैं। वशाबरीन मा अला मा असाबहुम, और जो कुछ उन्हें पहुंचती है तकलीफ़ और परेशानी और मुसीबत, उस पर सब्र करने वाले, ये सब मुखबतीन हैं जो सब्र करने वाले हैं परेशानी और मुसीबतों पर। किसी भी तरह की परेशानी हो, चाहे माल की परेशानी हो, दौलत की परेशानी हो, आलो औलाद की परेशानी हो, अपने जिस्म के अंदर परेशानी हो, किसी भी तरह की मुसीबत और परेशानी जो आती है उस पर सब्र करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होती है, लिहाजा उस आजमाइश पर वो सब्र करते हैं। वल्मुकीम सला, और नमाजों को कायम करने वाले, नमाजों को अदा करने वाले, अरकान, वाजिबात, शुरूत, सुनन और आदाब के साथ नमाजों को अदा करने वाले, व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िकून, और जो हम कुछ उन्हें दे रखे हैं उनमें से खर्च करते हैं। अल्लाह ने जो भी रिज़्क़ दिया है, रिज़्क़ से मुराद सिर्फ माल नहीं होता है। ये हमारे यहाँ कुछ लोग रिज़्क़ से सिर्फ माल समझते हैं,
रिस्क से माल भी मुराद है, लेकिन रिस्क से सिर्फ माल मुराद नहीं है, बल्कि जो कुछ भी अल्लाह ताला हमें दे वो रिस्क है, इल्म दे वो भी रिस्क है, सेहत भी रिस्क है, औलाद भी रिस्क है, मनसब भी और नेक नामी भी रिस्क है, और जो हम अमल करें नेक अमाल वो भी रिस्क है। तो ये सब अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। इल्म है उसे भी अल्लाह की राह में खर्च करना, लोगों को दावत देना, लोगों को दावत देना और लोगों को दीन की तरफ बुलाना, ये भी इन्फाक, इल्म का इन्फाक है। ये इस तरीके से अल्लाह ने माल दिया, माल को लोगों में खर्च करते हैं, ये भी इन्फाक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको मनसब दिया है, शोहरत दी है, नेक नामी दी है, आप उसे इस्तेमाल करते हैं दीन के कामों में और उसके ज़रिए से सिफारिश करते हैं लोगों के साथ, लोग जो सिफारिश के मुस्तहिक हैं, तो ये भी इन्फाक है कि अपने मनसब का आप सही इस्तेमाल कर रहे हैं। तो रिज्क से मुराद सिर्फ माल और दौलत नहीं है, ये उसका बहुत यानी उसका एक माना और मफहूम है ये, वरना रिज्क लफ्ज़ आम है और इसके अंदर हर तरह की भलाई और हर वो चीज़ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों को दे रखा है वो सब कुछ इसके अंदर शामिल और दाखिल है। इस तरीके से अल्लाह फरमाता है, ये सूरह हज की आयत थी, इन्नल लज़ीन हुम मिन खशियति रब्बिही मुशफिकून, कि वो लोग जो अपने रब से डरने वाले हैं, उनके दिलों में अल्लाह ताला का खौफ है, खशियत है, अल्लाह से डरने वाले हैं, वल्लज़ीन हुम बिआयाति रब्बिही मुमिनून, और जो अपने रब की आयतों निशानियों पर ईमान लाने वाले हैं, वल्लज़ीन हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, और वो लोग जो अपने रब के साथ शिर्क करने वाले नहीं हैं। ये अहले ईमान की खूबियाँ बयान की जा रही हैं, ये अहले ईमान जो मोमिनीन हैं उनके औसाफ बयान किए जा रहे हैं कुरान की दीगर आयात के हवाले से। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीसरी खूबी बयान फरमाई कि जो अपने रब के साथ शिर्क नहीं करते। इससे क्या मतलब मालूम हुआ? इससे ये नतीजा निकलता है कि एक मोमिन भी अल्लाह पर ईमान का दावेदार, इस्लाम का दावेदार अल्लाह ताला के साथ शिर्क कर सकता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, वल्लज़ीन हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, जो अपने रब के साथ शिर्क नहीं करते। ये कुफार की खूबियां नहीं बयान की जा रही है, उनके औसाफ नहीं बयान किए जा रहे हैं, बल्कि अहले ईमान की खूबियां मोमिन के बारे में अल्लाह ताला बयान कर रहा है। तो ये बयान करने का मकसद क्या हुआ? इसके बयान करने का मकसद ये हुआ कि ईमान के दावेदारों के अंदर भी शिर्क आ सकता है। जैसे जो ईमान के दावेदार हैं वो अल्लाह ताला से ना डरे, ऐसा हो सकता है। ईमान के दावेदार हैं अपने रब की आयतों पर उनका ईमान ना हो या ईमान के अंदर कमी हो। तो ये अहले ईमान की खूबियां बयान की जा रही हैं। तो उसी तरीके से खूबी ये भी है कि वो अपने रब के साथ शिर्क नहीं करते। इससे मालूम हुआ कि एक ईमान का दावा करने वाला शिर्क का इर्तकाब कर सकता है। इस आयत करीमा में वाज़ जवाब है या रद्द है उन लोगों पर जो ये कहते हैं कि कलमा गो या कलमा पढ़ने वाला कोई शिर्क मुशरिक नहीं हो सकता, उस पर रद्द कर दिया गया। एक कलमा पढ़ने वाला, नबी की रिसालत पर ईमान लाने वाला, अल्लाह पर ईमान लाने वाला, एक नमाज पढ़ने वाला भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क का इर्तकाब कर सकता है। वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खूबी क्यों बयान की? क्यों भाई रब के साथ शिर्क नहीं करते, कोई भी शिर्क छोटा या बड़ा शिर्क हो, तो एक ईमान का दावेदार शिर्क कर सकता है, बड़ा भी और छोटा भी। बहुत सारी आयतें हैं, बहुत सारी हदीसें हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो आपने फरमाया कि जिस आदमी के ऊपर 40 मोमिन या मुसलमान नमाज पढ़ दें और वो अपने रब के साथ शिर्क ना करने वाले हों, तो ऐसे लोगों की सिफारिश अल्लाह रब्बुल आलमीन उस आदमी उस जनाजे और मैयत के हक़ में कबूल फरमाता है। जनाजे की नमाज कौन पढ़ता है और किसकी जनाजे की नमाज पढ़ी जाती है? अहले ईमान की, जो मोमिन है, मुसलमान है, जो कलिमा गो हैं, उनके जनाजे की नमाज़ पढ़ी जाती है। काफिर और जो है उनकी जनाजे की नमाज़ नहीं पढ़ी जाती। फिर हमारे नबी ने कैद क्यों लगाई कि जो अपने रब के साथ शिर्क ना करने वाले हों? इसका मतलब ये हुआ कि एक नमाज़ पढ़ने वाला भी शिर्क कर सकता है, शिर्क का इंतकाब कर सकता है। तो वाज़े हदीस, ये दलील है इस हदीस के अंदर वाज़े तौर पर कि ईमान के साथ साथ शिर्क भी हो सकता है। इसी अल्लाह ने फरमाया कि वल्लज़ीन लम यलबसू ईमान हुम बिज़ुल्म, जो उन्होंने अपने ईमान को जुल्म से, शिर्क से पाक रखा, यानी अपने ईमान को अगर शिर्क से हम पाक रखेंगे तभी हमारे लिए अमन व अमान है, तभी हम हिदायत पर होंगे। अगर ईमान के साथ शिर्क भी है, कुफ्र भी है, निफाक भी है,
तो फिर हमारे लिए हिदायत नहीं, हमारे लिए अमन अमान नहीं होगा। आज देखें मुसलमानों का हाल कि कलमा भी पढ़ते हैं, नमाजें भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के साथ शिर्क भी करते हैं। हमारे नबी ने फरमाया था कि क़यामत उस वक्त कायम नहीं होगी जब हमारी उम्मत के कबीले, कुछ कबीले दोस्त यानी शिर्क ना करने लगे, शिर्क ना करने लगे, उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी। तो एक मोमिन या एक ईमान वाला जो दावेदार है, अगर हकीकत में मोमिन होगा तो शिर्क नहीं करेगा, लेकिन हकीकत में ईमान नहीं है, ईमान की कमी और इस्लाम पर अमल पैरा होने में कमी, इसकी वजह से इंसान शिर्क का इंतकाब कर लेता है। वरना अगर सच्चा मोमिन होगा, पक्का मोमिन होगा, तो कभी भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क नहीं करेगा। तो अल्लाह फरमाता है जो रब के साथ शिर्क नहीं करते, वो लज़ीन यूतून मा आता व क़ुलूबुहुम वजिला, और वो लोग कि अल्लाह ने उनको जो दे रखा है उसको देते हैं, यानी उसे खर्च करते हैं, और उनके दिल डरे रहते हैं, अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, कि वो लोग अपने रब की तरफ पलट करके जाने वाले हैं, उलाइका युसारिऊन फिल खैरात, ये लोग खैरात में, भलाई और नेकी में सबकत करने वाले, जल्दी करने वाले हैं, वहुम लहा साबिकून, और खैरात और नेकी की तरफ सबकत करने वाले। ये सब पहले ईमान की खूबियाँ बयान की गई। इस आयत की तफसीर में सुनन तिर्मिज़ी की हदीस है कि और मुसनद अहमद की कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हमारे नबी सवाल किया और पूछा कि डरने वाले से कौन लोग मुराद हैं, क्या वो लोग मुराद हैं जो शराब पीते हैं, बदकारी करते हैं, रियाकारी करते हैं, चोरी करते हैं, क्या वो लोग मुराद हैं कि अल्लाह से डरते हैं कि कहीं अल्लाह ताला हमें अजाब ना दे दे। तो हमारे नबी ने क्या फरमाया, ऐ सिद्दीक़ की बेटी, वो लोग मुराद नहीं हैं, वो लोग मुराद हैं यहाँ पर जो सलात पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, सदकात व खैरात करते हैं, लेकिन डरते रहते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी नेकियां कबूल ना हो अल्लाह के यहाँ, वो लोग मुराद हैं। सदकात व खैरात करने वाले, नेकी करने वाले लोग मुराद हैं, यानी जिन्हें इस बात का गम रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी नेकियां कबूल ना हो, नेकियों को अल्लाह ताला ठुकरा दे किसी कमी की बिना पर, वो लोग मुराद हैं। वो लोग नहीं मुराद है जो गुनाह करते हैं। आप ज़रा देखें अहले ईमान की कितनी बड़ी खूबी अल्लाह ने बयान फरमाई यहाँ पर, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि किस तरीके से अल्लाह ताला से डरते रहते, उनके दिलों में अल्लाह ताला खौफ है कि हमारी नेकी ऐसा ना औरत कर दी जाए और हमारी नेकी कबूल ना हो किसी बिना पर, रियाकारी आ गई, इखलास में कमी आ गई, या इस तरीके से माल हलाल नहीं है, या और कोई सबब है जिसकी बिना पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे इस अमल को ठुकरा दे नेकी को और कबूल ना करे, वो लोग मुराद। आज हमारा क्या हाल है, आज अगर हम कोई नेकी करते हैं तो फूले नहीं समाते, अल्लाह पर एहसान करते हैं गोया कि एक महीने का रोज़ा रख लिया, एक महीना नमाज पढ़ लिया, अगर कुछ नेकी कर ली, हज कर लिया, उमरा कर लिया, तो ये समझते हैं कि हमने अल्लाह पर और दीन पर एहसान कर दिया, फूले नहीं समाते कि हमने तो बहुत नेकी कर ली, अब हम तो माफ़ कर दिए गए, अब हमें ज़्यादा नेकी करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। इस तरह का जहन आज हमारा बना हुआ है, सोचने का मकाम है। जी हाँ, अल्लाह ताला कौन सी नेकी कबूल करेगा हम नहीं जानते, हो सकता है हमारा हज, हमारी नमाज, तमाम चीज़ें रायगा हो जाए, अल्लाह ताला किसी को कबूल ना करे, ये अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानने वाला, हम सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं। तो इसलिए ईमान की खूबी बयान की गई, कभी अपनी नेकी पर इंसान को नहीं इतराना चाहिए, कभी अपनी नेकी पर इंसान को गुरूर घमंड नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं करना चाहिए। इबलीस ने भी गुरूर घमंड किया था, अल्लाह ने क्या किया उसको, उसको जन्नत से निकाल दिया, हमेशा के लिए रादे दरगाह कर दिया, मलून ठहरा ये इबलीस हमेशा के लिए। कभी भी इंसान को अपनी नेकी पर गुरूर नहीं करना चाहिए, किसी भी चीज़ पर गुरूर नहीं, ना अपने माल पर, ना दौलत पर, ना मनसब पर, ना सेहत पर, ना तंदरुस्ती पर, ना खूबसूरती पर, ना इल्म पर, किसी भी चीज़ पर। ये सब अल्लाह ताला की दी हुई चीज़ें, अल्लाह ताला कब हमसे वापस ले ले किसी को नहीं मालूम, कब अल्लाह ताला वापस ले ले। इसलिए कभी भी इंसान को गुरूर नहीं करना चाहिए अपने किसी भी चीज़ पर। हम सब फ़कीर हैं, मोहताज हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोहताज हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम है, उसका फ़ज़ल और एहसान है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दे रखा है, ये अल्लाह ताला की तौफीक है। अगर नमाज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला की तौफीक से, अगर नेकी करते हैं तो अल्लाह ताला की तौफीक है, अगर खैर का काम करते हैं अल्लाह ताला की तौफीक है। अल्लाह से दुआ हम करें कि अल्लाह ताला इसे कबूल कर ले। इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला मुत्तकियों के अमाल को कबूल फरमाता है।
इसलिए हम अल्लाह से दुआ करें, गिरगिड़ाएँ गिरियावदा नहीं करें कि अल्लाह ताला इस टूटी फूटी दौलत को हमारी नेकी और अमल को कबूल फरमा ले। कभी गुरूर नहीं आना चाहिए किसी भी चीज़ पर, किसी भी चीज़ पर इंसान को गुरूर कभी नहीं आए। ये गुरूर इंसान के अमाल को, नेकियों को तबाह बर्बाद कर देने वाली चीज़ है, ख़त्म कर देने वाली चीज़ है, और यानी तबाह बर्बाद कर देने वाली, मलियामेट कर देने वाली चीज़ है। इसलिए इंसान को कभी भी अपनी किसी भी चीज़ पर गुरूर नहीं करना चाहिए। इबलीस ने गुरूर किया, शैतान ने गुरूर किया। गुरूर करने वालों का अंजाम हमेशा खसारा होता है, हमेशा। आपके कपड़े अच्छे हैं, आपके पास माल है, आपके पास अच्छा मोबाइल है, आपके पास अच्छी गाड़ी है, अच्छा मकान, अच्छा घर, कभी गुरूर ना करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक आदमी आया और इस तरीके से यानी गुरूर करते हुए, तो किस तरीके से हमारे नबी ने फरमाया कि गुरूर करने वालों का ठिकाना जहन्नम होता है। जिसके दिल के अंदर गुरूर होगा अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। कारून को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा हमेशा के लिए ज़मीन के अंदर धंसा दिया, उसे अपने माल पर नाज था, गुरूर और घमंड था। फिरौन को अल्लाह ने पानी के अंदर डुबो दिया, उसे भी नाज और घमंड था। इसलिए कभी भी इंसान को किसी भी चीज़ पर गुरूर नहीं करना चाहिए। तवाज़ और खाकसारी बहुत अजीम दौलत है, बड़ी अजीम खूबी अल ईमान की। इंसान हमेशा अल्लाह ताला से रोए गिड़गिड़ाए। तो हमारे भी फरमाते हैं कि वो लोग नहीं मुराद जो गुनाह करते हैं, वो लोग मुराद हैं जो नेकियां करते हैं लेकिन उन्हें खौफ रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी नेकी कबूल ना हो। अल्लाह ताला इसे ठुकरा दे, हमारी मेहनत रायगा हो जाए, हमारी सारी कोशिश बर्बाद हो जाए, वो लोग मुराद। तो अलगरज कहने का मकसद ये मेरे साथियों कि अल्लाह रब्बुल आमीन ने कुरान मुकद्दस के अंदर अहले ईमान की बहुत सारी खूबियाँ बयान की हैं, और यहाँ जो खूबियाँ बयान की हैं उससे हश्र मुराद नहीं है। यही अहले ईमान की खूबियाँ नहीं हैं, उनकी बहुत सारी खूबियाँ हैं जो कुरान की दीगर आयात में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में बयान की गई। तो आइए इस आयत को पढ़ते हैं कि अल्लाह फरमाता है इन्नमल मोमिनून, मोमिन हुआ हैं अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, जो अल्लाह और उसके रसूल पर पक्का ईमान लाएँ। थुम्मा लम यर्ताबू, फिर शक और शुबह ना करें, यानी कोई शक और शुबह ना हो, पक्का ईमान होना चाहिए। ये आयत करीमा को अगर आप उससे पहले आयत को सामने रख करके देखेंगे और इसका माना जानने की कोशिश करेंगे तो बताया गया था इससे पहले कि कुछ लोग हमारे नबी के पास आए और उन्होंने अपने ईमान का इजहार किया कि हम तो मोमिन हैं, हालांकि नए नए मुसलमान थे वो, और अभी ईमान उनके दिलों के अंदर जागुजी नहीं हुआ था, पैवस्त नहीं हुआ था, अभी नए नए मुसलमान हुए थे। अल्लाह ताला दिलों को जानने वाला है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें हमारे नबी को इतला दी कि आप कह दें इन लोगों से कि अभी तुम्हारे दिलों के अंदर ईमान जागुजी नहीं हुआ है, अभी तुम ज़ुबान से मुसलमान हुई हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर उनकी तंबीह फरमाई, और इमाम बुखारी के बकौल इससे मुराद मुनाफिकीन हैं जो सिर्फ ज़ुबान से कलमा पढ़ते थे, दिल में उनके ईमान ही नहीं था। जबकि दीगर उलमा ने इससे मुराद लिया है कि जिन जो नए नए मुसलमान थे, जैसा कि इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने और दीगर उलमा ने। अलगरज़ कहने का मकसद ये है कि सिर्फ ज़ुबान से इकरार कर लेने से ईमान या एक इंसान पक्का मुसलमान और मोमिन नहीं होता है, जबकि उसके दिल के अंदर भी ईमान ना। इसलिए ईमान की जो तारीफ की जाती है उसके तीन अरकान हैं, समझ लीजिए ईमान के, या चार चीज़ें हैं। एक तो ज़ुबान से इकरार करना, कौलुल बिल्लिसान, ज़ुबान से कहना, क्योंकि जब तक इंसान ज़ुबान से नहीं कहेगा उस वक्त तक मुसलमान नहीं कहलाएगा। इसलिए जो ज़ुबान से इकरार ना करें वो मुसलमान नहीं हैं। तो ये पहली चीज़ है, ये पहली चीज़। वह एतकादुम बिल जनान, और दिल से अकीदा और तस्दीक करना, वह तस्दीक उन बिल जनान, दिल से तस्दीक करना, यानी सिर्फ ज़ुबान से दावा ना हो। अगर दिल में इंसान के नहीं है तो वो कौन, वो मुनाफिक होता है। इसीलिए दिल की कैद लगाने से मुनाफिकी निकल जाते हैं, मुनाफिकी निकल जाते हैं। इससे जब हम दिल की कैद लगाते हैं ईमान के लिए कि दिल से होना चाहिए, तो इससे जो मुनाफिकी हो लोग निकल जाते हैं। और तीसरी चीज़ यह है कि अमल बिल अरकान, तमाम अरकान पर अमल करना, यानी अल्लाह ने जो आपको जिस्म दिया है, आज़ा और जवारे दिए हैं, उसके ज़रिए से उस पर अमल करना, इस्लाम पर अमल पैरा होना। अल्लाह ने आपको जो भी चीज़ दी है, माल दिया तो आपको ज़कात देना, नमाज़ पढ़ेंगे, हाथ पांव से इंसान रुकू और सजदे करता है,
या इस तरीके से अल्लाह ने ज़बान दी है तो ज़बान से कुरान की तलावत करना, नेक आमाल करना, कलमे के इकरार करना, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करना, तो जो भी अल्लाह ने दी है इंसान को नेमतें उसके ज़रिए से उस पर अमल करना, तो ये तीन चीज़ें जब आती हैं तब जा कर के सही मानों में ईमान होता है। तो ज़ुबान से इकरार करना भी ज़रूरी है ताकि जो इकरार ना करे वो लोग इससे निकल जाएं, जो मुसलमान ही नहीं हुए वो निकल जाएंगे। अगर इंसान ज़ुबान से तो कहता है लेकिन दिल से तस्दीक नहीं करता, उसके दिल के अंदर निफाक और कुफ्र है छुपा हुआ है और सिर्फ ज़ुबान से इकरार करता है तो इससे मुनाफिक निकल जाते हैं। और तीसरी चीज़ क्या है, अमल करना, इससे जो फासिक लोग हैं वो निकल जाते हैं। जो फासिक हैं यानी जो अमल नहीं करते, जो जिनके पास अमल नहीं है, सिर्फ ज़ुबान से दावा है और दिल में कहते हैं तस्दीक का भी दावा है लेकिन अमल नहीं करते, तो वो लोग निकल जाते हैं इससे। चौथी चीज़ क्या है कि ईमान घटता और बढ़ता है, नेकियां करेंगे ईमान में इजाफा होगा और अगर गुनाह करेंगे और बुरा काम करेंगे तो ईमान के अंदर कमी होगी। तो इस तरीके से ये ईमान की तारीफ़ उलमा ने की है, अहले सुन्नत वल जमात सलब सालिहिन के नक्शे कदम पर चलने वाले जो उलमा हैं उनके यहाँ ये ईमान की तारीफ़ है कि ईमान के अंदर चार चीज़ें, ज़ुबान से इकरार करना, दिल से तस्दीक करना और उस पर अमल करना, और फिर ईमान बढ़ता भी है और घटता भी है। नेकी करेंगे तो ईमान के अंदर इजाफा होगा और अगर गुनाह करेंगे तो ईमान के अंदर कमी होती है, और इन तमाम चीज़ों की दलील कुरान और हदीस के अंदर बकसरत मौजूद है। वक्त नहीं कि इनकी दलीलें मैं आपके सामने पेश करूँ। तो अलगरज अल्लाह फरमाता है कि इन्नमल मोमिनून, मोमिन तो वह हैं जो अल्लाह पर ईमान लाए, उसके रसूल पर ईमान लाए, पक्का ईमान लाए, दिल से तस्दीक किया, सिर्फ ज़ुबान से इकरार नहीं किया, अमल भी किया और दिल से तस्दीक भी किया। थुम्मा लम यर्तबू, फिर शक और शुभा ना करें। और शक, क्योंकि शक और शुभा ईमान की मुनाफी है, ये सिद्क के और यकीन के मुनाफी है, और ईमान की और तौहीद की शर्तों में से जो छः शर्तें हैं उन्हीं शर्तों में से एक अहम शर्त यकीन है कि इंसान जो को उस पर यकीन होना चाहिए, दीन की सदाकत, दीन पर यकीन हो, नबी पर यकीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन के वजूद पर यकीन, जन्नत और जहन्नम पर यकीन, तमाम चीज़ों पर यकीन। अगर यकीन नहीं है, शक है, तो मुसलमान ही नहीं हुआ, क्यों हुआ कि मुनाफिक है, और ये कुफ्र शक कहलाता है, वो इंसान मुसलमान ही नहीं हो सकता, मोमिन नहीं हो सकता। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक अहम शर्त बयान की ईमान की, और वो शर्त क्या है, ये शर्त है जो आपके सामने कि सुम्मा लम यर्तबू, फिर वो शक और शुबहे में ना पड़ें, यकीन के साथ ईमान लेकर के आएँ। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी यानी हदीस में इस शर्त को बयान किया है, जैसे अल्लाह के रसूल की हदीस से मुस्लिम की रवायत है, मन काल, जिसने ये कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी रसूलुल्लाह, कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है, ये ला इलाहा इल्लल्लाह का माना। ला इलाहा इल्लल्लाह का माना ये नहीं कि अल्लाह के अलावा कोई खालिक नहीं, अल्लाह के अलावा कोई राजिक नहीं, या अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं, जैसे जो खवारिज हैं या जो लोग उनके नक्शे कदम पर चलने वाले हैं, वो लोग ला इलाहा इल्लल्लाह का माना ये करते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं, या इस तरीके जो सूफियाँ हैं वो कहते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई राजिक नहीं, कोई अल्लाह के अलावा कोई खालिक नहीं, ये मतलब नहीं उसका। ये हाकिमियत भी अल्लाह ताला की रुबूबियत के अंदर है, ये इसलिए मक्का के मुशरिक भी अल्लाह ताला को हाकिम मानते थे, जैसे अल्लाह को राजिक मानते थे, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन को वो खालिक मानते थे, औलाद देने वाला मानते थे, उसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजिक भी मानते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपन राजिक भी मानते थे, वो हाकिम भी मानते थे मक्का के मुशरिकीन। तो ये हाकिमियत जो है ये रूबियत के अंदर शामिल और दाखिल है, लिहाजा ला इलाहा इल्लल्लाह का माना यह नहीं कि अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं, अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, ये माना है, क्योंकि अल्लाह को हाकिम और राजिक जानने के बावजूद भी वो अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया करते थे, वो सीरे लिया करते थे। तो हमारे भी फरमाते, जिसने ये कहा कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के अलावा कोई हमारा माबूद हकीकी नहीं है और मैं अल्लाह का रसूल हूँ, लाल्ला बीमा अबदुन गैर शाकिन फीमा इल्ला दखल जन्ना, कि जो बंदा भी अल्लाह ताला से मुलाकात करेगा इन दोनों के इस कलमे के साथ और इन दोनों के बारे में कोई शक करने वाला नहीं होगा, ना अल्लाह पर शक ना उसके नबी पर शक, अल्लाह ने जो भेजा उस पर भी शक नहीं,
नबी जो लेकर के आए उसके अंदर भी कोई शक नहीं, पूरे दीन पर यकीन, दीन की तमाम बातों पर यकीन, कोई शक उसके अंदर नहीं है, दखल जन्ना, तो ऐसा आदमी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। तो यहाँ पर यकीन की शर्त लगाई गई है, सिर्फ ज़बान से पढ़ लेना काफ़ी नहीं, जब तक इंसान दिल से यकीन ना करे, तस्दीक ना करे और उसे मुकम्मल तौर पर यकीन ना हो, ऐसा यकीन कि इसमें ज़र्रा बराबर शक और शुबह की गुंजाइश ना हो। इस तरीके से एक दूसरी हदीस के अंदर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आपने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपना जूता दे करके भेजा था और कहा कि जाओ मन लकी तवरा हादल हाइत, इस दीवार के पीछे जिससे भी तुम्हारी मुलाकात हो ये शहदो अल्लाह इलाह इल्लल्लाह और गवाही देता हो कि अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं है, यानी मुसलमान हो, गवाही देने वाला, मुस्तयकिनन बिहा कल्बुह, उसके दिल को उस पर यकीन हो उसके दिल को, दखल जन्ना, तो आदमी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। तो यकीन होना शर्त है, ये ईमान की शर्तों में से, तौहीद की शर्तों में से एक अहम शर्त, ला इलाहा इल्लल्लाह की शर्तों में से एक अहम शर्त क्या है, ये शर्त है कि इंसान यकीन हो उस पर, दीन पर यकीन, ला उसके रसूल पर यकीन, जन्नत और जहन्नम पर, तमाम चीज़ों पर यकीन, जो कुछ भी हमारे नबी ने दिया, अल्लाह ने जो कुछ भी फरमाया सब बरहक है, उसके बराबर, उसके बारे में ज़र्रा बराबर भी हमारे अंदर कोई शक ना हो, तो ये चीज़ होनी चाहिए। जब ये शक नहीं होगा तब इंसान पक्का मोमिन होता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके अहले ईमान की यहाँ पर पहली खूबी बयान की कि जो अल्लाह और उसके रसूल पर पक्का ईमान रखते हैं और ज़र्रा बराबर उनके ईमान के अंदर कोई शक और शुबा नहीं होता है। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन की दूसरी खूबी बयान की, वजाहदु बिअमवालिहिम वअन्फुसिहिम, और मैं समझता हूँ कि एक लंबी बहस है ये, इंशाअल्लाह अगले दर्स में हम उस पर गुफ्तगू करेंगे, आज के दर्स में उस पर गुफ्तगू मुकम्मल तौर पर नहीं हो पाएगी, इंशाअल्लाह अगले दर्स में इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अंदर ईमान को पुख्ता फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ईमान कामिल अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें हर शक से और हर फितने से, हर बुराई से, हर बीमारी से, अल्लाह ताला हमें और जो इस दर्स को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन्हें भी और दुनिया के तमाम मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम बीमारियों और बुराइयों से महफूज रखे, दीन तौहीद पर कायम रखे और हर तरह के मर्द से, शक से और इन तमाम चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की हिफाज़त फरमाए। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।